नमस्कार, मैं डॉक्टर बी.के. चक्रवर्ती। आप लोगों को अगर एलर्जिक खांसी रहती हो, यानी एलर्जी की वजह से खांसी, जुकाम, निमोनिया होता रहता है, तो आप क्या करें, हल्दी के गांठ को बालू में भूनकर उसे बारीक पाउडर बना के किसी कांच के जार में रखें। उसमें से क्या करें, आधी आधी चम्मच करके सुबह शाम हल्के गुनगुने पानी से रोगी को पिला दें। इससे शर्तिया एलर्जिक जो खांसी होती है, यानी एलर्जी की वजह से जो खांसी, जुकाम, निमोनिया होता रहता है, उसे शर्तिया लाभ मिलेगा। इसका कोई भी दुष्परिणाम नहीं होगा। आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही आप लोगों की सेवा के लिए वीडियो लाता रहता हूँ। तो फिर मिलेंगे अगले किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।